आ रहा हमारा फ्रिज भी आ रहा है बोरा कर रही है अनबॉक्स अंकुर चचा आई और फ्रिज जरा मुस्कुराओ वाडीलाल खाओ। सामान निकाले नाच ले ढोल बजा किसी का। ये वाली बढ़िया लगा है सच में, मजा आ जाए ना खा कर तो मना लो खाई ना। सो भाई साहब जो ये वाली वीडियो देख रहे हो ये कम से कम 7-8 दिन पुरानी वीडियो है जिस दिन हमारा नया फ्रिज आया था आइसक्रीम के लिए। तो यार ये वाली वीडियो मैं अपलोड कर नहीं पाया था क्योंकि मैं कॉलेज गया था। उस वीडियो के 3 पार्ट बनाए थे मैंने, तो यार उन्हें एडिट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा था। एक मेरा फ़ोन पता ना क्या हो रहा लैग सा मार रहा था कैपकट में एडिट करते हुए, तो इसलिए एक दिन में एक ही हो पाई थी। तो फिर मैंने एक दिन में एक ही करी थी यार, उसका 3 पार्ट हो गए 3 पेज ख़त्म। इसलिए ऐसी कई बार हुआ, शादी में गए थे जब भी ऐसी होया। तो वो वीडियो आज अपलोड कर रहा हूँ, वो वीडियो आज अपलोड कर रहा हूँ मैं। हे गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो गाइस हमारी बाइक जो है ना इसकी बैटरी खड़ी खड़ी की डाउन हो रही थी, तो यार बहुत देर वो खड़ी कर रखी, चला गए हो इसमें पेट्रोल बिना, तो पेट्रोल डलवाने जा रहे हैं मुझे अच्छा ना यार एक डंडा बच रहा है जितना। ये बहुत देर चला खड़ी कर रखी, इसकी बैटरी अब थोड़ी चार्ज ही हुई है। ये सेल्फ भी ले रही थी हो कितनी डाउन होगी बैटरी इसकी। बादल वही भी आगे सुबह सुबह तैयार हो गए। कहाँ जा रहे हो भैया? बादल भैया भी तैयार हो भाई साहब वो कैड़ा हुआ है बैटरी खड़ी खड़ी डाउन दे पानी होगा सारे। हाँ जा रहे तेल लगाने जा रहे होना रही दे अब हो रही है। लो दर से टाट पे वो धक्का लगाना पड़ेगा इसमें। चलो बैटरी डाउन होगी इसके। पैसे चाहिए तेल के और बाबू अंकल वही आवाज कर रही है ज्यादा। लोगों को अच्छा 510 रुपये कोई बात ना। अब जब मैं जाऊंगा जब डलवा दे दूंगा। हाँ तो कल कहाँ ले गया? 3-4 दिन पहले ले गया था। चलो चलो ना चलो चलो होगी। हाँ ले जा रहे बाहर ले जा रहे बाद में जाएंगे इनकी बाइक अंदर कर दूँ। तो यार बाइक कर दी मैंने अंदर ही। और स्प्लेंडर यार मुझे लग रहा अपाची की बैटरी जो खराब होने वाली है, खराब होगी दिखा है क्योंकि वो सेल्फ में मेरी कम से कम मैंने 10 मिनट में यहाँ खड़ी खड़ी चलाई थी, वो जब भी चली नहीं। बताओ यार। अरे उसमें अब के पहली बार ऐसा होएगा उसमें एक डंडा बचा। तो भाई साहब कम से कम 4 डंडे का रह है उसमें, 4 या 5। पेट्रोल तो कभी खत्म होता है ना, पर उसमें अब भी 1-1.5 लीटर पड़ा पेट्रोल। देखते हैं यार उसमें बाइक में वो सेल्फ ड्राइव ले भी ठीक है। तो फिर उसकी बैटरी बदलवानी पड़ेगी। यार मैं लाइसेंस बनवाऊंगा फिर जो राइडिंग पे जाऊंगा वो जब ये बाइक चलेगी। तो पापा लोग कह रहे हैं इसे यार देखनी पड़ेगी और हम तो खड़ी खड़ी खराब हो जाएगी। बताओ यार ऐसे बुद्धि खराब हो जाएगी ना। ये कि तो स्पोर्ट्स बाइक है हमारे पास, वो भी चलेगी तो बस काम खराब। अगर जो पापा KTM दिलाओ बात तो सही भी है जब तो देख रहे हो कह भी सकूंगा तो यार जब भी ना मेरे को यार जिस पे हमारी यादें हैं वो कैसे बिक जाएगी। इस बार मैंने यो वाली बाइक को मना करी, पुराने वाली को। और अपाची जो हो ना आज भी मेरे मुंह से नई बाइक निकले। इतना मैं इसे ना कहता हूँ नई बाइक निकला उसे कहूँगा, अपाची को नई बाइक कहूँ मैं तो भाई साहब तो आपको एक बात बताऊँ, हमारी दुकान पर आज या कल से आइसक्रीम भी आने लग जाएंगी। आज फ्री जा सकता है नया, तो देखते हैं जैसे भी होएगा। आइसक्रीम का पर्चा भी है, तुम आपको दिखाऊंगा एक बार।
बॉडी लाल है। आइसक्रीम जो कंपनी है वो फ्री जाएगा उनका। अरे परचो इसमें सगली आइसक्रीम है, देखो भाई साहब। तो गाइस देख रहे हो कौन भी कैसे कहते हैं, मुंह में पानी सा आ गया। आइसक्रीम भी तगड़ी तगड़ी है भाई साहब इसमें तो। ये वाली बढ़िया लगा है सच में, मजा आ जाए ना खा कर। तो मैंने आपको खाई ना। ओ ये रे केक भाई साहब। कौन भी है 10 वाले 20 वाले 30 वाले, बहुत सारी आइसक्रीम है। तो केक से भी ये आइसक्रीम केक 300 450 300, बहुत सारी आइसक्रीम है। सगली मिलेंगी आज या कल से, पता नहीं कब से आएगी। पता कब से आएगी? कल से। अच्छा और अंकल आज वो नहीं कर रहे तुम क्या? कोलगेट हाँ और करके चले गए मेरी। अंकल की कोलगेट यहीं होती है। और भाई स्ट्रॉबेरी वहां से था। कल से आज से आएगी आइसक्रीम दुकान में भाई साहब। फिर आइसक्रीम भी मिल रहेगी। तो भाई अगर तुमको बैग में बाद में आइसक्रीम ले लिया ना कहीं ना, तो हमारी दुकान पर आ सकते हो, ठीक है? कल या वो आज या कल से वो बता दूंगा तुम्हारा, देखते रहोगे शायद तुम तो, ठीक है? तो आज हम जो चाहिए पेट्रोल लगवाना है। देखो इन्होंने जो बालों में कलर करते कल शादी में जाने के बाद, तो ना इन्होंने ब्लैक कलर की जगह गुलाबी कलर खोल दिया। अब यो कर रही है अपने बालों में, दिखेगी कैसा होगा। हाँ हाँ तो गाइस फाइनली आ चुका हूँ मैं नहाकर, और आप देख सकते हो मैंने आज फिर से नया बलियान पहना है। जो मैंने कल दिखाया था तुम्हारा, वो परसों दिखाया था कि पापा ने 3 बलियान मंगवाए हैं, उनमें से एक ही हो रहा। लगाना सही से लगाना गाइस। यार मैं जो रोज ही वही 2 बलियान पहनता था, पापा ने तो तुम्हारे 2-3 बलियान मंगवा दिए। मैं क्या करूँगा, बस पैसे खुद मंगवाऊँ, है ना? तो गाइस पापा ने एक लोअर मंगवाई है नहीं, वो एक या 2 तारीख में आएगी, तो वो भी दिखाऊंगा तुम्हारा कैसी है, पर बढ़िया लगी देखने में। तो गाइस हमारा फ्रिज भी आने वाला होगा थोड़ी बहुत देर में, दिखाऊंगा तुम्हारा कैसा आएगा फ्रिज, और क्या रहेगा उसमें, वो क्या रहेगा मतलब समझ जाओ तुम। तो गाइस अब मैं जब मिलता हूँ जब फ्रिज आ जाएगा हमारा, ठीक है? उसकी डिलीवरी लेते हुए दिखाऊंगा। तो गाइस अब हम आए यहाँ पे कड़ी चावल खाने। बान की रोटी ये रे हमको अच्छे नहीं दे रहे मस्त भी। खाना खा रहे कड़ी चावल आलू की सब्जी खा के थोड़ी देर में फिर चले जाएंगे घर पे। तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं कड़ी चावल खा के, और आ रहा हमारा फ्रिज भी आ रहा है पूरा मयूरी में। वो आ रहा देखो, अनलोड, फिर यहाँ पर रखेंगे इसे, फिर इसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे। और अभी तरवाता हूँ, तरवा रहे फ्रिज। हाँ भाई गाइस चलो करो ये हो रहा ऐसे है, उतना बड़ा सही है जितना हमारा वो पहले वाला। देखते हैं कहाँ रखा गया। तो ये हो रहा ये कर रही है इसे अनबॉक्स अंकुर चचा। वो चाकू लिया ना, ये आए भैया वहाँ से फ्रिज वाले। हाँ काट दे, अनबॉक्सिंग हो रही है अब। अच्छा चलो करो।
तो गाइस कर दिया अनबॉक्स। ये हो रहा है इसका गत्ता कितना बड़ा भाई साहब। ये हो रहा फ्रिज, जल्दी भी चौकी सारी है। अरे हमारे ब्लॉगर साहब हैं। वे फोटो खींच के ले जाएंगे भैया। सही है। चलो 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 चलो। 20 वाली, 10 वाली, 25 वाली मिलेगी। तो गाइस आज या कल से आइसक्रीम भी मिल रही है हमारी दुकान पे। भाई कुल्फी रखना, कुल्फी अमूल की कुल्फी। हाँ। तो वही खाता हूँ। सब मिलेगी। मेरी पर्चा दिखाया तो था उसमें सब थी। अनबॉक्सिंग तो कर दी इसकी भाई साहब ना। ये इसकी चाबी, कहाँ है? हेलो गाइस, हेलो गाइस। इतना आइसक्रीम दरी जाएगी भाई साहब। कितना बेहतरीन, अंदर से बढ़िया लग रहा है। तो हेलो गाइस, देखिए ये है मेरा शस्त्र। ये सब हम इससे ढक देते हैं फिलहाल तो। ओके, क्या हो गया? करंट तो आया भाई अभी। चटू पड़ रही होगी तेरी। करंट है तो करंट फिर भी कैसा हो जाएगा? इसकी चटू पड़ रही है। पूरे पूरे फ्रिज पे बॉडी लाल की वो हो रही है ब्रांडिंग। जरा मुस्कुराओ, बॉडी लाल खाओ। मैं क्या कह रहा? हाँ गर्मी आ रही है, इसमें सूखा मेरा। भाई साहब इसका गत्ता भी देखो, चोखा बड़ा। मैं आराम से आ गया। देश में आ गया मैं। ऐसा रो भाई। भाई साहब कितना कितना बड़ा हो रहा गत्ता। अब वो रहा हमारा पहले वाला फ्रिज, उसके बराबर ही है बिल्कुल ही। थोड़ा बहुत ही फर्क हो सका है। अब इसे थोड़ी बहुत देर चलाएंगे, फिर आइसक्रीम वाले में जो भैया हैं वे माल दे जाएंगे आइसक्रीम के लिए। घंटे चला दूंगा। चल जाओ बाद में। अरे ले भाई साहब, शस्त्र के कितने टुकड़े हो गए हमारे के। छोड़ दे पहले तो चलाएंगे। ये हाँ चल कोई बात ना, टूट गए गए मेरे भैया छोड़ गए। तो भाई सब फ्रिज को इसे ऐसे ही ढक कर रख देते हैं, और जब आइसक्रीम आएगी तो जब इसे सेट करेंगे फ्रिज को, आज रात को देखते हैं हम जब इसे सेट करेंगे यहाँ पर पहलते हैं। तो भाई सब मिलते हैं जब जब इस फ्रिज को सेट करेंगे हम। अब इतना मैं ढक कर रख देता हूँ इस फ्रिज को। तो गाइस ढक दिया मैंने फ्रिज। तो अब मिलते हैं जब जब इसे फ्रिज को दुकान में लगाएंगे हम। ये रख दिया इतने ही भी सेट करके ढक ढक आ गए जैसे का पहले आया था। तो गाइस अब इस वाले फ्रिज को हम लगाएंगे अंदर। तो कौन यहाँ पर से जगह खाली करके काउंटर निकाल दिया, बाहर ही हो रहा पुराने वाला। अब यहाँ पर धरेंगे ना, ये हो रहा फ्रिज। देख खोल के वो दिखाऊं तुम्हारे अंदर से। ए पूरा वो देख एक बार। अब देखिए वही वाला फोटो लगेगा अगर। तो गाइस देखो इधर अंदर से फ्रिज। झाड़ू वहां से सामान निकाले नाच के। ढोल बज रहा किसी का। वो मतलब क्या हो रहा? चलो चलो करो सामान जिताओ। ये ले पहले सामान जिता लो।
लगा रहे हैं, फ्रिज दुकान में धर रहे हैं। ये कर रहे पापा। वो बढ़ गया। तो गाइस फाइनली हमने फ्रिज व्रिज लगा दिया, सगले सेट कर दिया। यहाँ पे देखो ये पुराने वाला फ्रिज और नए वाला काउंटर वाउंटर सब यही धर दिए। थोड़ी घिच पिच होगी पर कोई बात ना है। तो क्या दुकान मिला था ऐसी जगह है, हम तो काम बढ़ा लो, हम तो जगह देख लो है कि नहीं। अब देखो सही सा लग रहा मेरे बब्बा। इधर यहाँ पर जगह थोड़ी कम सी है। मखाने तो बब्बा एक आधे खाने से में धो दो। हाँ खाने में धो दो इन्होंने तो कहीं पर ऊपर कोई ये अब थोड़ी जगह बची है पर सही है, हो गया काम। अब कल से आसी दे जाएगी। सो गाइस आई होप आप सभी को मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर जो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर से करें। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।